मैं सनाउल्लाह आज आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से लैपटॉप की HDD ड्राइव को एक्सटर्नल HDD ड्राइव में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको चाहिए होगा एक HDD ड्राइव लैपटॉप का, जो कि मैंने स्पेशली आपको बताने के लिए ऑनलाइन मंगाया। और आपको एक चाहिए होगा इस टाइप से केसिंग, जो कि मैंने आपको बताने के लिए ऑनलाइन मंगाया। इसमें आपको केसिंग मिलता है, ठीक है। ये हो गया केसिंग हो गया, HDD ड्राइव हो गया, ठीक है, जो कि केसिंग में लगा करके HDD ड्राइव हो सकता है। ये स्क्रू ड्राइवर इसके साथ मिलता है, मुझे बताइए काम करेगा, इसलिए मैंने इसके लिए एक स्क्रू ड्राइवर भी परचेस किया हुआ है। ये सारी चीज़ें आपको ऑनलाइन ईजिली मिल जाएगा, ऑफलाइन भी आप ले सकते हो। ये कुछ स्क्रूज है जो कि HDD ड्राइव में लगेगा, ठीक है। इसमें HDD ड्राइव में भी लगेगा और कुछ केसिंग में लगेगा, ठीक है। हार्ड डिस्क ओपन कर लेते हैं, दिखा रहे हैं ठीक है। ये हार्ड डिस्क है 2 TB का, ठीक है। ये केसिंग है, ठीक है। बहुत ही ईजी जो है, आपको हार्ड डिस्क क्लास में ध्यान देना होगा, ठीक है। इसमें SATA केबल यूज़ होती है सिस्टम में, आगे मैंने देखा होगा। और इसमें डेटा की केबल यूज़ होता है ना, जो कि बोर्ड में लगता है। ये इसमें पावर जाता है, इसमें डेटा फिल्टर होता है। और इसमें जैसे आपके लैपटॉप में ऐसे आप लगा कर इंसर्ट करते हैं ना, प्रेस कर देते हैं उनके इस टाइप से इस केसिंग में भी बस आराम से ऐसे प्रेस करके ऐसे पुश करना है, ठीक है। तो तब मैंने पुश किया, ठीक है। अभी इसमें स्क्रूज लगाने होंगे, ठीक है। स्क्रूज ऐसा नहीं होगा, ऐसे साथ ही लगाता हूँ। अभी इस तरह से इसे प्रॉपर फिक्स करना है, इसको डालना इसके बीच में, ठीक है। अब यूज़ कीजिए, मैंने सारे स्क्रूज को अच्छी तरह से प्रॉपर फिक्स कर दिया, ठीक है। क्लिक करना है, ठीक है। ऐसे करके देखिए, ये आप ध्यान रखिएगा कि ये प्रिंटेड वाला ऊपर रखिए, ताकि आपको पता हो कि ये हार्ड डिस्क ऐसे अपसाइड है, ठीक है। तो ये ठीक है, अच्छी तरह करने के बाद इसको लेता हूँ। अब समझ गए मैंने क्यों कहा ये वर्क नहीं करेगा। इसका जिसके लिए ये इसका कवर है, ठीक है, केसिंग का कवर। इसको अच्छे से फिक्स करता हूँ मैं। इसी को मैंने कवर में अच्छी तरह से रख दिया। ये कनेक्टर है, ठीक है ना, कनेक्ट करना होगा, ठीक है। फिक्स हो गया, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप क्या है मैं बताता हूँ आपको, है ना। ये यूएसबी को सिस्टम से कनेक्ट करना होगा, फिर मैं बताता हूँ सिस्टम से क्या करना होगा, ठीक है। इसके बाद अब आपको इस सिस्टम में कनेक्ट करना होगा, और बता रहा है, ठीक है। सिस्टम में बताता हूँ। HDD को सिस्टम में कनेक्ट करने के बाद आपको जाना होगा दिस PC पर, ठीक है। यहाँ पे कोई न्यू डिवाइस शो नहीं कर रहा है, इसके लिए आपको जाना होगा मैनेज पर। मैनेज पर जाने के बाद डिवाइस मैनेजर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई न्यू डिवाइस शो कर रहा है, HDD ये शो कर रहा है, ठीक है। अब इसका पार्टीशन नहीं बना हुआ है, इसके लिए यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, इसका पार्टीशन बनाना होगा हमें। आप जाइए डिस्क मैनेजमेंट पर, ठीक है। जैसे आप डिस्क मैनेजमेंट पर जाते हैं तो आपको ये डायलॉग बॉक्स आ जाता है। ये डायलॉग बॉक्स इसलिए आ रहा है क्योंकि ये अभी 2 TB है। ये पहले अपना 1 TB में अगर होता तो ये आपका MBR मास्टर बूट रिकॉर्डर पर फॉर्मेट हो जाता और ये वर्क करता। पर चूँकि ये 2 TB है, अगर आपको 2 TB और 4 TB हो तो आपको GPT पर फॉर्मेट करना होगा, तभी इसका फुल पार्टीशन बन पाएगा। क्योंकि ये लेटेस्ट मॉडल पर है UEFI
UEFI क्या है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अभी फ़िलहाल इसको GPT पर फॉर्मेट करते हैं। ओके, इसको हमें पार्टीशन बनाना होगा। एज इट इज़, इसे एज इट इज़ जाने देते हैं, ठीक है। ये तो ड्राइव कोई नहीं चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट, हमें कुछ नहीं करना होगा, बस नेक्स्ट नेक्स्ट करना होगा यहाँ पर। ये फिनिश, आई थिंक ये फॉर्मेट हो रहा है। फॉर्मेट हो गया, ये ड्राइव शो हो गया। इसका प्रॉपर्टीज चेक कर लेते हैं। पूरा 2 TB फॉर्मेट हो गया। अब ये आपका एक्सटर्नल HDD बन गया है। आप चाहें तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, कोई भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आप इसमें रख सकते हैं। जैसा कि मैं अभी कॉपी करता हूँ, कुछ भी चाहते हैं रख सकते हैं। अभी इसमें स्पीड भी आपको अच्छी खासी मिलेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।